लूंगा लेफ्ट नहीं तो राइट, क्लब में होगा शोर, बेबी खत्म नहीं लो फाइट, यू डिसाइड कि क्या करना है, तुझको तो जरा सा भी डरना है। शैंपेन कहती है तूने मेरी पेंटिंग, कहती है चेंज कर लो वो हमारी से जो मैं बात करता हूँ वो लौंडा नहीं जो तेरे साथ पढ़ता, स्वाइप की लाया हूँ तुझे सिस्टम, देख लो मैं आशिक को तेरी चलू रहा हूँ फेक कोई भी सीधी बात